BS6 में पटाखे का जुगाड़ है। कई भाई मतलब सोचते हैं कि BS6 में पटाखे नहीं बजते, लेकिन है ना आज बजते हैं पटाखे और हम मार के भी दिखाएंगे। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द नया व्लॉग। आज का व्लॉग शुरुआत कर रहे हैं भाई शाम के 5 बजे और धुंध देख सकते हो भाई। सर्दी का माहौल है बहुत भयंकर और सर्दी से है ना फट के हाथ में रखी है यहाँ तक आने में। और आए कहाँ हैं हम, ये देखो अपना एक ही ठिकाना है भाई फार्म पे, क्योंकि सर्दी में ना यार घर पड़े पड़े भाई बोर हो चुके। 2-3 दिन हो गए धूप निकले यार, बुरा हाल है भाई सर्दी में। और शाम को यार कितना घर बैठे भाई, तभी मैंने फ़ोन घुमाया हमारे शहनशाह के पास। शहनशाह कौन है? शहनशाह ये रहा भाई रेड शॉल में। आज हम आपको आज बनाना सिखाएंगे। आज बनाना ही सिखाओगे जिंदगी में। आ जाओ गाइस, आपको अंदर और भाई इसने ना 12th के साथ साथ सिर्फ आज जलानी सीखी है। 12th के बाद क्या करोगे जरतून? 12th के बाद मैंने उसकी याद सीखी है और कुछ नहीं किया। और भाई है ना पिछले 3-4 वीडियोस में एक भाई कमेंट आ रखे थे कि यार है ना BS4 में उसके तो पटाखे नहीं बज रहे। और अपनी वाली बाइक की डाली थी अपन ने, मतलब 6-7 वीडियो पहले एक वीडियो आई थी स्पेशल पटाखों के ऊपर कि बुलेट में पटाखे कैसे मारे। भाई सांस भर रहा है मेरा, बहुत भयंकर पावर की कमी है यार। तो मैसेज आ रखा था कि मतलब पटाखे कैसे मारते हैं। उसके पास है इलेक्ट्रा और उसका कहना था कि भाई मेरी वाली तो नहीं मार रही। तो सबसे पहले मेन बात तो भाई है ना पटाखे मारने के पीछे सबसे बुरा काम है वैसे तो ये बुलेट लेने के बाद, लेकिन बुलेट लेते भी काफ़ी लोग इसी वजह से कि हाँ भाई पटाखों का शौक होता है, इसी वजह से BS6 बहुत कम लोग ले रहे हैं। और सबसे मेन दिक्कत पता है क्या है पटाखे की? सबसे मेन दिक्कत ही है भाई 4 सबसे मेजर नुकसान है पटाखे बजाने के। मैं तो यही कहना चाहूँगा ना ही बजाओ, हमें तो मतलब कंटेंट है। नंबर 1 तो यही है कि बाइक कैसी तैसी हो जाती है। अभी इसके बाद है ना मैं दिखाऊंगा भी आपको मतलब कैसे क्या होता है। सबसे मेन दिक्कत है ना जो पटाखे की वो है कि इस जैसे लंगूर है जो कई अपने भाई है, इसने ना पिछली बार इसने बजाए थे जितने पटाखे बजाए थे बुलेट में, उससे सबसे मेन दिक्कत तो यही आती है कि इंजन में ना आवाज़ आ जाती है यार बुलेट के में। जो इसके पिस्टन रहते हैं ना कट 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 ऊपर, जो मतलब आपको किसी दिन ना इसकी सर्विस करो, उनको सेट करवाता रहता हूँ हर 2-3 महीनों में। वो इसी वजह से होते हैं क्योंकि यार एक तो बैंड पाइप में और एक पटाखे मारने से वो क्या है लूज हो जाते हैं। मतलब उसके ऊपर स्प्रिंग रहती है, कैसे समझाऊँ यार। इंजन की कोई पिक है नहीं मेरे पास, जो पुरानी मैंने खुलवाई थी, मतलब खुलवाई थी क्या ऊपर से वो सेट होते हैं एलन की से, तो वो यूं टप टप जो करते हैं ना उसमें कट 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 की आवाज़ आ जाती है। अभी सुनाऊंगा 2-3 पटाखे मारती वही आवाज़ आ जाएगी। और दूसरा सबसे मेन रीज़न है भाई एवरेज, जो कि अपनी बाइक बिल्कुल नहीं दे रही है। मेरी बाइक दे रही है 23-24 की एवरेज, जिसमें मेरी गाड़ी है जो मेरे पास वैगनर वो भी CNG में 30 की दे रही है। तो देख लो ये है सबसे मेन दिक्कत बैंड पाइप लगवाने की। और जो तीसरी सबसे बड़ी दिक्कत है ना भाई वो यही है कि एक बुलेट मैंने देखी थी अपने नॉन की थी, उसने उसमें 50 पटाखे मार दिए एक साथ। तो उसका है ना यहाँ से देख, उसका जो इतने पटाखे मारने के बाद है ना जो ये वाला हिस्सा है ये वाला इसमें से फट के पिस्टन ही बाहर आ गया था उसका। यहाँ पे मतलब क्रैक टुकड़ा सा हो गया था और टुकड़ा फट के पिस्टन यहाँ पे आ गया था। इतनी गर्म हो जाती है तो हीट भाई बहुत भयंकर होती है। और आवाज़ जो मैं बता रहा था ना वो देखो ये है। और BS6 में पटाखे का जुगाड़ है। कई भाई मतलब सोचते हैं कि BS6 में पटाखे नहीं बजते, लेकिन है ना आज बजते हैं पटाखे और हम मार के भी दिखाएंगे। उसमें जो यहाँ पे सेंसर आता है ना, सेंसर के पास इसमें भी होगा शायद, ये देखो ये रहा ना। एक सेकेंड, ये देखो ये जो वाइट स्विच दिख रहा है ना इसमें एक इसको खोल के और अलग से स्विच ऐड होता है इसमें। ये देख लो यहाँ पे BS6 में भी ऐसा ही मिलेगा सेम, लेकिन वो थोड़ा ब्लैक कलर मिलेगा, ये वाइट है क्योंकि इसकी वायरिंग हमने चेंज करवा रखी है। और उसमें ऐसा स्विच लगेगा ऑन ऑफ वाला, और वो क्या करता है जैसे BS6 में पेट्रोल जाना बंद हो जाता है, जैसे अपने ये स्विच बंद करते हैं तो पेट्रोल बंद, लेकिन उससे क्या होगा कि पेट्रोल चलता रहेगा और वहाँ से ना बाइक बंद हो जाएगी। तो मतलब पेट्रोल पूरा जाएगा लेकिन बाइक बंद नहीं होगी, मतलब बाइक तो बंद होगी लेकिन पेट्रोल जाना बंद नहीं होगा। तो इस वजह से BS6 में पटाखे बजते हैं। और इसमें अपना है यहाँ पे ये देखो ये अपनी पूरी वायरिंग नहीं डली है, जो वाइट वाला दिख रहा है ना इसमें इसके ऊपर एक वायर डलेगा यूं करके, उससे फिर ये बटन बंद हो जाता है इसका, अगर पुलिस वाले देखे तो। जो अपने पहले वाले व्लॉग में दिखा रखा है वो जुगाड़ मैंने पूरा। अब जो है अब अपना स्विच चालू है, तो मतलब पुलिस वाले पकड़ना चाहे चालान काटना चाहे तो भाई आराम से काट सकते हैं। ओए विशाल आइयो एक बार। और भाई अब विशाल जी पटाखे मार के दिखाएंगे आपको। जो भाई ये कहते हैं ना पटाखे नहीं बजते, इसमें ये चाबी। जो भाई ये कहते हैं कि पटाखे नहीं बजते वो इसलिए नहीं बजते क्योंकि 2 मिनट पहले है ना बुलेट गर्म नहीं होती, इससे पहले उसमें पटाखे नहीं बजते। मेरे भी जैसे गर्म नहीं होती ना तो 10 पटाखों में से 4 ही बजते हैं, बाकी सब तो फ्री मतलब फ्री फायर जाते हैं,
फ्री फायर वो गेम नहीं, मतलब मिस फायर जाते हैं वो। अब देखना इसके बाद अब स्टार्ट करे बर, और इससे है ना भाई 10 किक में स्टार्ट होगी भाई मैं डर लगे देख सीधी सी बात है। चल ये देखो, रुक जा रुक जा रुक जा, रेस मत दे। देखो अब इंजन की वॉइस सुनो, कोई भी किट किट की आवाज नहीं है ना बिल्कुल भी। एक सेकंड रुक, छोड़ दे बिल्कुल। ये देखो बिल्कुल स्मूथ है, और यहाँ से आवाज देख लो। और अब पटाखे मारने के बाद देखना, एक बार गर्म कर लो। ये देखना, और अब देखना, रुक जा एक सेकंड। ये देखो जो मिस फायर जा रहे हैं इसी वजह से हैं। अब देखो इसमें आवाज, यार कैसे सुनाऊं, यहाँ से सुनो एक सेकंड। जो कट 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 की आवाज आने लग गई ना, और जैसे ही 10-15 पटाखे मारेंगे ये आवाज और बढ़ जाएगी। क्या है ना, ये देखो। और भाई ये तो है भैया ना, बहुत धीरे बज रहे। अब एक सेकंड रुक, रेस मत दे। ये देखो किट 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 की आवाज आने लग गई। और ये है ना, ये नहीं है कि आती रहेगी, या भी है ना 2-3 मिनट बाद जैसे दोबारा स्टार्ट करेंगे ठंडी होने के बाद फिर वो सेट भी हो जाती, इतनी नहीं आती। लेकिन बेकार ही है। BS4 में तो मेन ये स्विच ही है, और BS6 में वो है जो मैं नीचे आपको स्विच बताया था ना, ये वाला। इसको यार मैं निकाल नहीं सकता यहाँ से, क्योंकि बैंड पाइप गर्म है, हाथ टच हो गया ना तो बुरा हाल हो जाएगा। ये जो वाइट वाला है, इसमें ये वाला स्विच का वायर लगेगा अपना। तो ये पहले उसमें कर रखा था मैंने कनेक्ट, लेकिन ये स्विच है ना खराब हो गया, तो बहुत जल्दी खराब होते भाई ये। तो अब तो अपना इसका कनेक्शन दे रखा है इससे, ये जो नीचे लाइट है ना, पहले उससे था पटाखों से, क्योंकि ये वाला स्विच मैंने बंद कर रखा था पुलिस वालों की वजह से। लेकिन अब हम ऐसी जगह जाते नहीं है जहाँ पुलिस वाले होते हैं। बाकी अभी है ना, देखना दोबारा 2 मिनट बाद स्टार्ट करके दिखाऊंगा, तब देखना बिल्कुल आवाज़ नहीं मिलेगी। पूरा पटाखों से डेडिकेटेड मैंने आपको सारी चीज़ें समझा दी हैं। लेकिन पटाखे मारना गलत बात है, क्योंकि जो बहुत से लोग आपको बाजार में देखते हैं ना, तब अब बुलेट का पटाखा लगता है तो 2-3 लोग देखते हैं ना मुड़ मुड़ के, और विशाल ये सोचता है कि वो हमें हमारी तारीफ कर रहे हैं, लेकिन मन से वो 100 गाली बक रहे हैं। सब कुछ समझता हूँ, सारी बातों को समझता हूँ, मैं भी एक पारिवारिक आदमी हूँ। कहाँ चला गूँ? और हाँ ये देखो भाई, पूरा पाती आ गया इसके दिमाग में, 2-2.5 भाई के बिल्कुल। आओ छोटू चाचा का पूरा आया है। 2 मिनट ठंडे होने के बाद इससे किक नहीं लग रही है बिल्कुल भी। क्या यार, क्या वो बनेगा, तो देख ले भाई। ये इसी वजह से भाई पटाखे मार रहे थे तो ओवरफ्लो हो जाती है वो। फिलहाल ओवरफ्लो है, रेस ज़्यादा दीदी तो। अब एक सेकंड रुक, अब देखो अब इंजन की आवाज़, अब किट किट नहीं है बिल्कुल भी। तो 2 मिनट ठंडी होने के बाद भाई हो जाती है सही। और भाई विशाल को कभी बाइक दे दो, इसको एक ही चीज़ करनी होती है, कहीं ना कहीं से कुदानी है इसको बाइक। चाहे फ्लाई ओवर से कुदवा लो, चाहे मिट्टी पर से कुदवा लो। पिछली बार कुदाई थी ना, तब तो पेंट कराई था इसने खराब। अब की बार पता नहीं है क्या करने वाला है। ओए ईट ना घेरनी है भाई, पास में भट्टा है। रुक जा गुजर, बंद नहीं करनी है इसके। यहाँ से लेके जाए हैं इसके ऊपर से, और अगर एक बार भी फंस गई ना तो कोल्ड ड्रिंक की शर्त है। यहाँ से लेके जाओगे बिच्चू बीच, अरवा पार करनी है। चल चल हाँ चल, जान दे। पार है ले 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 ले। ओए गलत बात है, रुक जा, मेरे से दे रुक जा। कच्चे प्लेयर है यार, अभी रियल ड्राइवर आएगा फिर दिखाते हैं आपको। पकड़ एक बार, और मैं निकाल दी तो फिर तेरी तरफ से कोल्ड ड्रिंक। मैं तिरुरा से कही थी, मैं निकाल दी। आगे की बात ही नहीं अपनी, आगे निकाल, तू निकाल। वो वाला मत चिल्ला मत कर, खड़े हुए देखिए, आएगा ऊपर तय बीच में आता है। हाँ चढ़ा। और गाइस कुछ लोग होते हैं जो जिन्हें खड़ा बाड़ होता है, जिन्हें कहते हैं खड़ा बाड़, वो है भाई के। अब वो दिख जाएगा आपको, पता लग गया आपको, पता लग गया भाई। सुन जल्दी आ, इंजन ही सेट हो गया। ये देखो भाई, मैं सोच रहा थी टाइट मिट्टी है, पता लग गया ना भाई को। इसके अंदर ही है, तो धोनी और पड़ेगी यार। अब पूरा इंजन मिट्टी के अंदर जा चुका है बिल्कुल, इस तरफ से भी और इस तरफ से भी। ले चल 1 2 3 चल, और गंदा करवाओगे।
अरे चल मेरा भी होगा। चल 1 2 3। और ये बचा। सुन अंदर पानी रखो भाई। आगे वाली डिश की ऐसी तैसी करके हम आ गए सिकने। और ये कुछ है अपना फार्म। गांधी अंदर से फार्म ना दिखाओ ना बनने एक बार भी। खोल दे गेट खोल ले। सन देख के बताओ कैसा हो सकता है अंदर का रूम। के कोटेड टाइप ही है। खोलियो गांधी। और ये देखो भाई अंदर है प्योर जन्नत की कंडीशन और अंदर की कंडीशन में देख लो कितना फर्क है। इसमें भाई पूरी पे दीवार करवा रखी है अपन ने सीलिंग वगैरह। ये विशाल जैसों के लिए लगा रखे कैमरे ताकि आए जाए तो पता चलता रहे। ये अपने जहाँ पे अपन शूट कर रहे थे ना, ये देखो ये वाला ये वो है। और ये देखो योर ओनर वाला थोड़ा। और भाई आ चुके हैं अपने मित्रगण। ये देखो और इसको बाइक है ना बहुत कम चलानी आती, देखना आप कैसे रोकेगा। कैमरा के आउट ऑफ रेंज जा रहे हैं। ये डुट्टी पर से आ गया भाई। कुछ चोर है बैग में चोरी करके आए हैं। ओ आओ और लोने व्हाट्सएप ये क्या है? ये तो फैसला करांगा अभी। बैठ है अच्छी चीज है भाई ये। और भाई ये मेरे दोस्त है ना बहुत अच्छा है ये भाई बहुत अच्छा भाई है ठीक है। और ये हमारे लिए लेके आया खाने पीने का शाम का ब्रेकफास्ट। शाम के 6 बजे भाई ब्रेकफास्ट चल रहा है हमारा। खाना तो जरूर आए पर अपना खाना साथ लाए और हमारा भी लाए। तभी आए वरना मत आए। हाँ भाई कितनी लेट हो गई ये देखो। अंधेरा हो चुका है बिल्कुल। और अब चलते घर। वो धुंध में कुछ भी ना दिख रहा यार, चाबी भी ना दिख रही। और भाई हाथ कांप रहे चाबी लगाते वक्त भी। और अब चलते हैं घर। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो भाई आने वाले व्लॉग्स के लिए।